जी दोस्तों, तो अभी थोड़ा सा सेटअप करते करते यहाँ पे थोड़ा सा सेटअप गया है कैमरा। और ये कैमरा पूरा निकल के पता नहीं कैसे जे माउंट से निकल के पूरा ज़मीन पे गिर गया था। और देखते हैं क्लिप अभी सही आती कि नहीं, क्योंकि इसमें एक लाइन ऐसे फ्लैश की तरह जा रही है। और अभी इसका थोड़ा लेंस का मैं पता करूँगा, लेंस का ये जो कवर है कितने तक में मिलता है, क्योंकि थोड़ा सा आज हो गया है और एक जे माउंट और एक्स्ट्रा मंगाना पड़ेगा बैकअप के लिए। थोड़ा मूड तो ख़राब हुआ था, लेकिन अब क्या कर सकते हैं, दिस इज़ द पार्ट ऑफ लाइफ। और अभी मौसम देख सकते हैं आप कितना खुल गया है, जैसा कि अभी थोड़े टाइम पहले बारिश हो रही थी, 1 घंटे पहले। इंडिकेटर कहाँ है वो? अरे रे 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 मोटे मास्टर। रास्ता नहीं मिलेगा क्या? आराम से बैठ। हाँ जी दोस्तों, तो यहाँ का काम मेरा ख़त्म हो गया है और अभी बढ़ रहे हैं घर की तरफ।